जी मिस्टर फ़िशिंग मैन से मैं खुशामदीद कहता हूँ। ये शिकार का टाइम शुरू हो चुका है और आप ये देख रहे होंगे कि कुछ ना कुछ तो लगा है। अब देखते हैं इसके अंदर क्या है। और ये अभी इसे बाहर निकालता हूँ खींच के। तो वाओ, बेहतरीन किस्म का दाना लग चुका है नाज़रीन। बड़े ज़बरदस्त किस्म का फ़िश देख रहे होंगे आप। ये हमारी पूरी टीम है। ये देखें, बेहतरीन किस्म का व्यू भी आ रहा है माशाल्लाह से। अभी देखते रहें नेक्स्ट स्ट्राइक क्या होता है।